गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी स्टार्ट द न्यू लेसन ऑफ द साइंस इज द लाइट. इन द लास्ट लेसन वी फिनिश अवर 8 लेसन की मटेरियल एंड सॉल्यूशन एंड ऑल्सो वी फिनिश देयर क्वेश्चनिंग आंसर्स. सो इन दिस लेसन वी स्टडीड अबाउट सोर्सेस ऑफ लाइट. दे आर द डिफरेंट सोर्सेस ऑफ लाइट. सम सोर्सेस आर नेचुरली, सम आर आर्टिफिशियली. ओके, then also we discuss about the luminous and non-luminous object. Okay, and also see the difference between it. Also we studied the transparent, translucent and opaque object. Translucent and opaque object. So also we have to study in this lesson is the formation of shadow. How shadow is formed by the different object is also studied in this lesson. Okay, so this is our new word for you. So it will be discussed it one by one. So first of all, see on the page number 87. Here that girl read the book. Okay, in both pictures. But what the difference between that both pictures? In the first pictures, what happened? This light is coming from the sun. Sun is the important source of light. Okay, it emits the light. So in the first pictures, that girl read the book in the light, but it's coming from the sun. And in second pictures, that girl read the book at night, but what happened here? That table lamp is used as a light source. Okay, table lamp is used because from table lamp the light is produced and it is helpful for reading. Okay, so turn the page means you conclude that we cannot see in a dark room. हम dark room में अगर बैठे तो हम उसको कुछ भी देख नहीं सकते. देखते हैं हमारे घर पर light जाती है तब हमें कुछ दिखाई देते क्या? नहीं. Means we need the light to see things around us. हमें लाइट की ज़रूरत होती है. ओके, सो व्हाट हैपन व्हेन लाइट फॉल ऑन द ऑब्जेक्ट, इट बाउंस बैक टू अवर आइज. कोई भी ऑब्जेक्ट्स पे, कोई भी थिंग्स पे अगर लाइट पड़ता है, व्हेन द लाइट फॉल ऑन द ऑब्जेक्ट व्हाट हैपन, इट बाउंस बैक टू अवर आइज. उसका रिफ्लेक्शन जो है वो हमारे आइज पर होते हैं, तभी हम वो थिंग्स देख सकते हैं. ओके, जैसे कि हम ब्लैक बोर्ड पर अगर देख रहे तो क्या होता है, लाइट आर फॉल ऑन द ब्लैक बोर्ड्स एंड देन इट रिफ्लेक्ट द लाइट ऑन अवर आइज, बैक टू अवर आइज एंड देन वी कैन एबल टू सी द ब्लैक बोर्ड. ओके, सो वेयर डज दिस लाइट्स कम फ्रॉम? सो लेट अस डिस्कस अबाउट इट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, सोर्सेस ऑफ द लाइट फ्रॉम विच द लाइट इज कमिंग. So an object which emit the light is called sources of light. ऐसे object जो lights emits करते, produce करते, emits means what? Produce. Okay? Which emit the lights is called sources of light. जैसे कि natural source कौन सा है? Sun. Okay? So all sources of light can be classified into two categories, is the natural and artificial lights. Okay? Natural and artificial lights. First see natural sources of light. See, natural sources, these all are the natural sources, means sun, star, firefly. Sun is the most important natural source of light. You know, agar sun nahi hota to hum din mein dekh sakte the kya? No, because it produces light also and heat also. Stars and moon are also natural sources of light, but they are not bright as the sun. ये भी नेचुरल सोर्सेस लाइट के. इट ऑल्सो प्रोड्यूस द लाइट बट एज कम्पेयर टू सन इट प्रोड्यूस द लाइट बट इन स्मॉल अमाउंट. ओके, मीन्स नॉट एज अ ब्राइट एज द सन. जितना सन ब्राइटली लाइट इमिट्स करते उतना सन और स्टार्स नहीं करते. ओके, फायरफ्लाई ऑल्सो इमिट द नेचुरल लाइट. देखिए आपने कभी फायरफ्लाई? हाँ, वो छोटा सा कीड़ा रहता है और वो रात के चमकता है. ओके, सो इट्स ऑल्सो प्रोड्यूस द लाइट. इट इज़ द नेचुरल सोर्सेस. आर्टिफिशियल सोर्सेस मीन्स वॉट? मीन्स मैन मेड सोर्सेस. आर्टिफिशियल मतलब मैन मेड सोर्सेज, जो मानव ने बनाए हैं सोर्सेस. ओके,
So they are the man-made sources of light. For example, candle, fire, oil lamp. They are the different artificial sources of the light. See, candle. Candle is also man-made. Okay, bulb. Bulb is the electrical things. Means electric light is most important for the form of the artificial light. Electric light jo hai wo important hai artificial lights mein, because you know at our home also we use the bulb, tube light, different electrical things. Okay, so man-made sources of light means fires, torch, it is the man-made sources of light. Okay, so means sources of light is divided to natural source and artificial source of light. So you do understand difference between natural source and artificial. Natural source means like the sun, moon, stars. Okay, these produce the light naturally, and artificial means man-made sources. Okay, so next point, luminous and non-luminous object. See, luminous and non-luminous object. So the object that we see around us can be classified into luminous and non-luminous on the basis of ability to emit light. देखो हमारे surrounding में बहुत सारे things रहते, बहुत सारे objects रहते, okay? And every things produce the light or emit the lights. So their how their ability to emit the light, उसकी ability कितनी है उसके ऊपर, उसके हिसाब से वो classify किए जाते हैं, luminous object है या non-luminous object है. See, first of all, luminous object. Object that emit the light of their own are called luminous object. See, it's a important. Emits the light of their own. मतलब वो खुद से light emit करता है. खुद से light emit करता है. Object that emit the light of their own are called luminous object. कौन से? Can you tell the examples? ऐसे कौन से ऑब्जेक्ट से जो कि खुद से लाइट इमिट्स करता है? यस, सन. ओके, सन. देन फायर, इट्स इमिट द ऑब्जेक्ट देयर ओन. कैंडल्स ऑल्सो, स्टार ऑल्सो, एंड लाइट बल्ब, इलेक्ट्रिक बल्ब और एनी इलेक्ट्रिक थिंग्स दैट इमिट द लाइट. ओके, इट इज़ द ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट. इट इज ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट. ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन क्या है? ऑब्जेक्ट्स दैट इमिट द लाइट ऑफ देयर ओन आर कॉल्ड ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स. ओके, सो डू यू अंडरस्टूड दिस टॉपिक, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट? नेक्स्ट, नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट. सी, ऑब्जेक्ट्स दैट डू नॉट इमिट लाइट ऑफ देयर ओन, उसके ऑपोजिट, ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो खुद लाइट इमिट्स नहीं करते, दैट डू नॉट इमिट द लाइट ऑफ देयर ओन बट रिफ्लेक्ट द लाइट फॉलिंग ऑन देम. बट रिफ्लेक्ट द लाइट फॉलिंग ऑन, बट उस पर अगर लाइट पड़ता है वो क्या करता है? रिफ्लेक्ट्स करते हैं. ओके, सो हेंस ऑल ऑफ यू मोस्ट हैव सी द मून एट नाइट giving out milky white light. Okay, sorry, see this. Hence become a visible are called non-luminous objects, are called non-luminous objects. उसको क्या कहते हैं? Non-luminous objects means objects that do not emit the light of their own but reflect the light falling on them and hence become visible. उसके फिर वो हमें दिखाई देते, जैसे कि देखो पेंसिल्स, इरेजर्स, टेबल फर्नीचर्स जो भी है वो क्या है? नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है बिकॉज इट डू नॉट इमिट द लाइट ऑफ देयर ओन. ओके, वो लाइट इमिट करते क्या? नहीं. बट व्हेन लाइट फॉल ऑन इट देन व्हाट हैपन? इट रिफ्लेक्ट द लाइट टू अवर आइज. ओके, एंड देन वी कैन सी दैट ऑब्जेक्ट, मीन्स दैट बिकम विजिबल. सो दिस इज कॉल्ड नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स. ओके, जैसे कि आपने ये एग्जांपल से बुक से, मेटल से, स्टोन्स, फर्नीचर्स, दिस आर नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स. सी, मून आल्सो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स. यू नो मून्स इमिट्स द लाइट बट व्हाट हैपन? व्हाई आर मून एंड प्लैनेट
कंसिडर एज अ नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। वो क्यों नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स में कहा जाते हैं, क्योंकि देखो जो इम्पोर्टेंट सोर्स है लाइट्स का कौन सा है, सन है। ओके, सो ऑल ऑफ यू मस्ट हैव सीन मून एट नाइट गिविंग आउट मिल्की वाइट लाइट। एट नाइट में क्या होता है, मिल्की ऐसा वाइट लाइट प्रोड्यूस करते हैं। ओके, सिमिलरली प्लैनेट्स ऑल्सो। सो वॉट हैपन दैट सन रेज दैट फॉलिंग ऑन द मून एंड दैट बिकम विजिबल्स, उसके बाद वो हमें दिखाई देता है। सो सिमिलरली द प्लैनेट्स वेनस अपीयर्स लाइक अ वेरी ब्राइट स्टार ड्यूरिंग अर्ली इवनिंग। जैसे कि इवनिंग में जब हमें वेनस जो रहते प्लैनेट्स, तो थोड़ा सा ब्राइटली स्टार जो रहता है दिखाई देता है। ओके, सो व्हाई डू वी कॉल देम नॉन ल्यूमिनस बॉडी व्हेन लाइट इज कमिंग फ्रॉम देम? द सिंपल रीजन इज दैट दे डू नॉट प्रोड्यूस लाइट ऑफ देयर ओन, इंस्टेड दे रिफ्लेक्ट द लाइट ऑफ सन फॉलिंग ऑन देम, हेंस दे आर नॉन ल्यूमिनस बॉडी। हम क्यों मून को नॉन ल्यूमिनस कहते हैं, क्योंकि वो खुद से लाइट प्रोड्यूस नहीं करता है। दे डू नॉट प्रोड्यूस लाइट ऑफ देयर ओन, वाई? बिकॉज दे रिफ्लेक्ट द लाइट ऑफ सन फॉलिंग ऑन देम। सन की लाइट उस पर रिफ्लेक्ट पड़ती है और उसके बाद वो रिफ्लेक्ट होता है लाइट। ओके, हेंस दीज आर नॉन ल्यूमिनस बॉडी। डू अंडरस्टूड ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस? ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट मीन्स दे इमिट द लाइट ऑफ देयर ओन, एंड नॉन ल्यूमिनस लाइट्स मीन्स दे डू नॉट इमिट द लाइट ऑफ देयर ओन। ओके, सो प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट, लाइट की क्या क्या प्रॉपर्टीज है आपको पता है? लाइट की क्या प्रॉपर्टीज है? सी, लाइट इज एन इनविजिबल एनर्जी विच गिव्स अस द सेंसेशन ऑफ विजन। इनविजिबल एनर्जी है ऐसी कि जो हमें गिव्स द सेंसेशन ऑफ विजन, विजन मीन्स देखने की, जो हमें देखने के लिए हेल्पफुल करते हैं। ओके, ऐसा हम गेस करें, अगर लाइट ही नहीं रहते तो हमें कुछ थिंग्स दिखाई देते हमारे एनवायरमेंट, हमारे आजू बाजू कौन से थिंग्स है डिफरेंस हम देख नहीं सकते इसको। ओके, सो इट इज़ द फर्स्ट प्रॉपर्टी। व्हेन लाइट फॉल ऑन ऑब्जेक्ट इट बाउंस ऑफ द सरफेस एंड दिस इज कॉल्ड रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। जैसे कि मैंने आपको मून की अभी बताया कि व्हेन लाइट फॉल ऑन ऑब्जेक्ट इट बाउंस ऑफ द सरफेस मीन्स इट रिफ्लेक्ट द लाइट। वहाँ से यहाँ पे सन से लाइट यहाँ पे पड़ती है और वो रिफ्लेक्ट होती है। ओके, सो व्हाट हैपन इट बाउंस द लाइट एंड इट्स कॉल्ड रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। इसको क्या कहते हैं? रिफ्लेक्शन। देन लाइट ट्रैवल एट अ वेरी हाई स्पीड। इट इज़ द रीज़न दैट वी सी द स्पार्कलिंग लाइट ऑफ फायर क्रैकर फर्स्ट एंड हियर द साउंड लैटर। देखो जो स्पीड रहती है लाइट्स की ट्रैवल करने की, वो कैसी रहती है? हाई रहती है। देखो अगर आसमान में अगर क्रैकर्स, फायर क्रैकर्स फटे, ओके, सो व्हाट हैपन? आपको पहले से पहले दिखा देता है फायर क्रैकर, पहले दिखाई देते हैं फटे हुए, बाद में आपको 2 सेकंड बाद उसका साउंड आता है। ओके, मीन्स व्हाट? देयर लाइट स्पीड्स कैसी रहती है? हाई स्पीड्स की रहती है। ओके, सो इट इज़ द प्रॉपर्टी, थर्ड प्रॉपर्टी। लाइट ट्रैवल्स इन अ स्ट्रेट लाइन। लाइट ट्रैवल्स इन स्ट्रेट लाइन। लाइट जो ट्रैवल्स होती है वो कैसी रहती है? स्ट्रेट लाइन में पास होती है। ओके, इट इज़ द प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट। सो द नेक्स्ट टॉपिक जो रहे ट्रांसल्यूसेंट, ट्रांसपेरेंट एंड ओपेक ऑब्जेक्ट, वी सी इन द नेक्स्ट पीरियड। ओके, थैंक यू। सो यू हैव टू रीड दिस लेसन अप टू दैट केयरफुली।